न्यूज चैनल 24/7 में आपका स्वागत है। देखते रहिए आपकी हर खबर हमारे साथ। केमिकल शैम्पू से बाल धोगी तो ऐसा ही होगा। अपनाओ भारत का पहला हर्बल देनाजी सतरीठा शैम्पू जो बालों को लंबे, काले और घने बनाए। देनाजी सतरीठा शैम्पू। केमिकल शैम्पू से बाल धोगी तो ऐसा ही होगा। अपनाओ भारत का पहला हर्बल देनाजी सतरीठा शैम्पू जो बालों को लंबे, काले और घने बनाए। देनाजी सतरीठा शैम्पू। कान्हा के जन्मोत्सव के लिए देवालय सजने लगे हैं। आयोजन को भव्य बनाने के लिए वृंदावन से भी कलाकार आ रहे हैं। जन्माष्टमी के अधिकांश आयोजन पहले दिन 23 अगस्त को ही होंगे, जबकि 24 अगस्त को भी मंदिरों में आयोजन जारी रहेंगे। रेलवे कॉलोनी स्थित श्री मनोकामना हनुमान मंदिर में पुजारी हरिदत्त शास्त्री द्वारा बताया गया कि पहले दिन का कार्यक्रम आरंभ होगा, कृष्ण के श्रृंगार से होगा, फिर भजन संध्या होगी और लड्डू गोपाल का चन्नामृत से अभिषेक किया जाएगा। रात 12 बजे जन्मोत्सव और आरती होगी। भंडारा भी चलता रहेगा। अगले दिन मंदिर श्रद्धालुओं के लिए खुला रहेगा।
किस उपलक्ष्य में सजावटें हो रही हैं? आवाज़ में आ रही है। किस उपलक्ष्य में सजावटें हो रही हैं? ये श्री कृष्ण जन्माष्टमी भगवान श्री कृष्ण का ये जन्मोत्सव है। क्या क्या कार्यक्रम आयोजित रहेंगे? जी आवाज़ में आ रही है आपकी है। क्या क्या कार्यक्रम आयोजित रहेंगे? यहाँ ये कार्यक्रम रहेंगे 23 तारीख को कल सुबह से ये जितनी भी झांकियाँ हैं मुख्य तो यहाँ पालना है भगवान श्री कृष्ण का, और उसके बाद अंदर माखन की झांकी है और वत्सलीला बाल लीला और आपका अंशवत और अजगर वध, ये सभी लीलाएँ उनका वर्णन है। और विशेष दार्शनिक ये 501 लिंग का और शिवलिंग मतलब की बर्फ़ की शिवलिंगा यहाँ अमरनाथ की गुफा बन रही है हर साल, उसी तरह इस बार भी गुफा भी बन रही है। और कल शाम को ये झांकियाँ लगभग 25 झांकियाँ हैं। ये 25 झांकियों का प्रदर्शन शाम को 6:30 बजे उद्घाटन होगा और उसके बाद ये कार्यक्रम चलता रहेगा। ठीक 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्म होगा। उसके बाद भगवान का पूजन अर्चना आदि आरती तदुपरांत प्रसाद वितरण होगा। शरणार्थी को विशेष मान्यता पर रहेगा। और दूसरे दिन 24 तारीख शनिवार को भी यही कार्यक्रम जारी रहेगा। इतना ही कि उस दिन 24 तारीख के दिन भगवान का जन्म नहीं होगा, खाली आरती होगी। ये गोकुल वासियों के लिए 24 तारीख और मथुरा वासियों के लिए 23 तारीख विशेष मान्य है। स्मार्ट जिसे कहते हैं स्मार्ट यानी गृहस्थ लोग 23 तारीख को ही श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाएंगे और गोकुल वाले वैष्णव लोग मनाएंगे 24 तारीख शनिवार को। भक्तगणों से क्या कहना चाहेंगे? भक्तगणों से क्या कहना चाहेंगे? भक्तगणों से कहना चाहिए अधिक से अधिक जितने भी शहर के नगर के जो हमारे मंदिर से जुटे हुए श्रद्धालु हैं उनसे हम आभार ये करते हैं कि दर्शन अवश्य करिए, प्रसाद अवश्य ग्रहण कर लीजिए और मंदिर में यही इच्छा कर रहे हैं उनसे।